नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा है आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे जैसे कि मैं हूं। अब आज जब मैं कविताएं यहाँ सुनाने जा रही थी तो मैंने सोचा कोई विषय चूज किया जाए। सोच रही थी कौन सा विषय चूज करूं। बहुत देर तक मन में उतार चढ़ाव रहा। फिर मैंने सोचा क्यों ना उन शहरों के बारे में बात की जाए जहां मैं रही हूं या जहां मैंने कुछ पल गुजारे हैं। अब मेरा कई शहरों से वास्ता है। पैदा हुई नागपुर में, पहला जॉब किया भिलाई में, फिर दूसरे जॉब में शहर के कई शहर घूम चुकी हूँ। भुसावल, मुंबई, लखनऊ और नागपुर, दिल्ली, पुणे, मुंबई। तो मैंने आखिरी के कुछ शहर चुने जिनके ऊपर मैं कविताएं यहाँ पेश करूंगी। आशा है आप लोग इसे पसंद करेंगे, इन्हें रादर पसंद करेंगे। तो शुरू करते हैं एक 4 लाइनर से। रफ्तार में खो जाना अच्छा तो लगता है, मगर सफर करते करते माजी पीछे छूट जाता है। रफ्तार में खो जाना अच्छा तो लगता है, मगर सफर करते करते माजी पीछे छूट जाता है। जब ठहर जाती है जिंदगी किसी चोट से, न जाने क्यों दिल का तार टूट जाता है। तो सबसे पहले जो मैं कविता सुनाऊंगी वो कविता मैंने कलकत्ता पे लिखी है। मैं आजकल यहाँ कलकत्ता में हूँ। कविता का शीर्षक है सफर। भीनी भीनी बारिश मन को कर रही थी तर। मैं भी टहल रही थी गलियों में हो बेफिकर। तभी एक सखियों की टोली वहां से रही थी गुजर। कहा एक ने, क्यों घूम रही हो अकेली तन्हा होकर? मैंने कुछ ना कहा, मुस्कुराकर आगे को बढ़ गई। सोच रहा था मन, वो जाने क्या कह गई। अभी तो कुछ देर पहले नदी से की थी खूब बात। उसने भी खूब सुनाए दिल खोलकर अपने जज्बात। फिर उस विशाल दरख्त ने मुझे सलामी दी थी। चंपा की बेल ने भी मुझसे हाय हेलो की थी। कोयल ने मस्त होकर मुझे अलबेला राग सुनाया था। रिमझिम बूंदों ने भी अपना साज फरमाया था। फिर से दूसरे हावड़ा ब्रिज पर गई नजर। वो एक नई सुबह के साथ रहा था बन सवर। उस मंजर को देख मैं इस बार खुलकर मुस्कुराई। न नदी में, न दरख्त में, न माहौल में नजर आई थी तन्हाई। दोस्त तो बहुत हैं, सबसे है मुझे प्यार। दोस्त तो बहुत हैं, सबसे है मुझे प्यार। इस प्यार से ही तो आगे बढ़ता है संसार। अकेले शायद वो होते हैं जिन्हें खुद से मोहब्बत नहीं। तन्हा वो होते हैं जिसे पसंद खुद की गुर्बत नहीं। अपनी राह को मैंने अपनी पसंद से चुना था। खुद से खूबसूरत सा रिश्ता बरसों से बुना था। न अकेली हूं, न तन्हा हूं, है रूह की अपनी धुन। कई लोग साथ बिताते हैं पल इस धुन को सुन। हाँ, मेरे साथ निभाता है एक प्यारा सा हम सफर। इस रूह की धुन पर ही तो उसकी भी गई थी नजर। हंसते मुस्कुराते रहा है जिंदगी का सफर गुजर।
कठिनाई कुछ पल को रोकती हैं, फिर शुरू हो जाता है सफर। तो ये थी मेरी पहली कविता। आशा है आप लोगों को पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो कुछ कमेंट जरूर लिखें। तो मेरे जिंदगी के इस सफर में इससे पहली वाले शहर की ओर बढ़ते हैं। कलकत्ता मेरा ट्रांसफर हुआ था मुंबई के बाद। तो कल ही बैठी मुंबई के उस पल को मैं याद कर रही थी। मुंबई से एक अलग सा नाता है, एक अनोखा सा नाता है। वहां मेरी माँ के मेरे साथ आखिरी कुछ महीने गुजरे थे। इस नाते को मैं कैसे नकार सकती हूँ। याद आई तो कुछ पल को रुआंसी हो गई, थोड़े से आंसू भी आंखों के पलकों पे ठहरे। परंतु कविता सुनाने से पहले 4 पंक्तियां जो कि आप लोग बहुत पसंद करते हैं। दरिया भी तो कभी कभी तेज से आफताब के जाफरानी हो गुस्से में उबलता है। दरिया भी तो कभी कभी तेज से आफताब के जाफरानी हो गुस्से में उबलता है। एहसास दिल भी उतार चढ़ाव से गुजरते हैं, वो भी संभल जाएंगे जैसे दरिया का पानी संभलता है। तो पेश है मेरी आज की दूसरी कविता, जिसका शीर्षक है रिश्ता मुंबई से। अब मीलों का फासला है, कभी कितने पास थे, हमसे भी खूबसूरत हमारे एहसास थे। ये मैं मेरे और मुंबई के बारे में कह रही हूं कि अब मीलों का फासला है, कभी कितने पास थे, हमसे भी खूबसूरत हमारे एहसास थे। वो तेरी बाहों का हार, वो सुलगती तमन्नाएं, शमा मचलती थी, हम खुश लिबास थे। वो तेरी बाहों का हार, वो सुलगती तमन्नाएं, शमा मचलती थी, हम खुश लिबास थे। वो आफताब का तेज, वो बेखबर से हम, मौसम चिलचिलाती गर्मी का हम अमलतास थे। वो आफताब का तेज, वो बेखबर से हम, मौसम चिलचिलाती गर्मी का हम अमलतास थे। वो किनारा मरीन ड्राइव का, वो बेबाक हवाएं, मौजों से बहते थे हम कि हम आस पास थे। वो किनारा मरीन ड्राइव का, वो बेबाक हवाएं, मौजों से बहते थे हम कि हम आस पास थे। तुमने गीली पलकों को पोंछा, दिल को बहलाया, उस छुअन से महक जाती हूं, हाँ हम खास थे। तुमने गीली पलकों को पोंछा, दिल को बहलाया, उस छुअन से महक जाती हूं, हाँ हम खास थे। भीड़ में भी जो न खोया, वो रिश्ता था ठहरा सा, चोट सी है आंख बंद है, तुम अजीज एहसास थे। भीड़ में भी जो ना खोया, वो रिश्ता था ठहरा सा, चोट सी है आंख बंद है, तुम अजीज एहसास थे। तो दोस्तों, ये कविता थी मेरे और मुंबई के रिश्ते के बारे में, और पल्लवी जैन हमसे जुड़ गई हैं जो कि वहां लिख रही हैं। धन्यवाद पल्लवी, अच्छा लगा कि आपको कविता पसंद आई। और बढ़ती हूं उससे पहली नगरिया जहां मैं रही थी। वो शहर था पुणे। वहां 4.5 साल गुजारे। बहुत अच्छा लगा था, बहुत खूबसूरत जगह थी। वहां मैं समझी थी कि खुद से खुद का रिश्ता कैसा होता है। परंतु कविता के पहले
4 पंक्तियां। मुस्कुराती सबा खुशनुमा रात, यूं टहनियों से लटका हुआ महताब। मुस्कुराती सबा खुशनुमा रात, यूं टहनियों से लटका हुआ महताब। मंजर ऐसा बेनजीर था, बेमिसाल माहौल था। मंजर ऐसा बेनजीर था, बेमिसाल माहौल था। जाग उठे मेरे भी मन में कई फरीद ख्वाब। तो मेरी जो अगली कविता है, जैसा कि मैंने बताया, पुणे के ऊपर है और इसका शीर्षक है दराज में बंद एहसास। एहसास जब भी दराज से बाहर को निकलते हैं, कुछ पन्ने आफताब से आसमान पर खिलते हैं। एहसास जब भी दराज से बाहर को निकलते हैं, कुछ पन्ने आफताब से आसमान पर खिलते हैं। उन पन्नों को हाथों में थामा है, जाने कितनी बार छूते ही हो जाता है मुझे पुणे से फिर से प्यार। उन पन्नों को हाथों में थामा है, जाने कितनी बार छूते ही हो जाता है मुझे पुणे से फिर से प्यार। बहुत कुछ टूटा था वहां, बहुत कुछ छूटा था वहां, पर बहुत कुछ जुड़कर जहन में मुस्कुराया था वहां। बहुत कुछ टूटा था वहां, बहुत कुछ छूटा था वहां, पर बहुत कुछ जुड़कर जहन में मुस्कुराया था वहां। तेज आग में जलकर जिस्म बन जाता है सोना जैसे, मैंने भी अपनाया नया रूप वहां पाया था कुछ ऐसे। तेज आग में जलकर जिस्म सोना बन जाता है जैसे, मैंने भी अपना नया रूप वहां पाया था कुछ ऐसे। वहां कुदरत संग इतराई, वहां माधुमालती संग बहकी, परिंदों की फितरत हो गई उनका लिबास पहन चहकी। वहां कुदरत संग इतराई, वहां मधुमालती संग बहकी, परिंदों की फितरत हो गई उनका लिबास पहन चहकी। मेरा वजूद मुझसे आकर टकराया, मैं उससे मिली ऐसे, बरसों से बिछड़े हुए प्रेमी मिलते हो फिर से जैसे। मेरा वजूद मुझसे आकर टकराया, मैं उससे मिली ऐसे, बरसों से बिछड़े हुए प्रेमी मिलते हो फिर से जैसे। खुद से खुद का मिलना मुझे तेरा सबसे बड़ा प्रेम पत्र है। ए पुणे, तेरी याद आते ही माहौल में बरसता इत्र है। खुद से खुद का मिलना मुझे तेरा सबसे बड़ा प्रेम पत्र है। ए पुणे, तेरी याद आते ही माहौल में बरसता इत्र है। तू मुझे भूल न जाना, तुझसे फिर मिलने का इरादा है। ए रब, मिला देना मुझे उससे, मांगा कहां ज्यादा है। तू मुझे भूल न जाना, तुझसे फिर मिलने का इरादा है। ए रब, मिला देना मुझे उससे, मांगा कहां ज्यादा है। तो दोस्तों, ये थी मेरी कविता जो मेरा और पुणे का रिश्ता बयां करती थी। तो मैं जहां जहां रही वहां से बैकवर्ड मूव कर रही हूं। तो पुणे में पहुंची थी दिल्ली से। तो अगली कविता दिल्ली और मेरे रिश्ते के बारे में होनी लाजमी है, परंतु उससे पहले 4 पंक्तियां। लालटेन की भी जरूरत नहीं, रूह की रोशनी काफी है। लालटेन की भी जरूरत नहीं, रूह की रोशनी काफी है।
जिंदगी में कुछ और हो न हो, जुस्तजू बाकी है। जिंदगी में कुछ और हो न हो, जुस्तजू बाकी है। पल्लवी कह रही हैं बहुत खूब, बहुत धन्यवाद पल्लवी। तो मेरी अगली कविता का शीर्षक ही है दिल्ली। दिल्ली। मुझसे भूले नहीं भुलाई जाएगी दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। मुझसे भूले नहीं भुलाई जाएगी दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। इंडिया गेट पर सुबह की किरणों संग मुस्काई हूं, वहीं यमुना नदी का रौद्र रूप भी देखा है। बड़ी बड़ी गाड़ियों की शान देख हंस सी दी हूं। जिंदगी को सड़कों किनारे सिसकते भी देखा है। हर रूप में मुझे तो भा गई है दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। यहां तंग गलियों का जीवन भी देखा, यहां मस्तानी सी सड़कों पर भी घूमी। यहां मौत को भी बिकते हुए देखा, यहां जिंदगी के साथ भी मैं झूमी। अलग अलग रंगों से रंगी थी दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। अलग अलग रंगों से रंगी थी दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। इसकी हवाओं ने भरी मुझ में जुस्तजू, इसकी महक ने मुझे जूझना सिखाया। इसकी हवाओं ने भरी मुझ में जुस्तजू, इसकी महक ने मुझे जूझना सिखाया। इसके दर्द ने भर दिया मुझ में जोश, जिसने परिस्थितियों से लड़ना सिखाया। अलाव की तरह दिल में जल रही है दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। अलाव की तरह दिल में जल रही है दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। ये कविता मैंने दिल्ली छोड़ने के जस्ट पहले लिखी थी, इसलिए आखिरी का स्टैंजा। बिछुड़ने के दिन पास है मेरे, फिर भी अपने दिल में मैंने बसा ली है दिल्ली। चली जाऊंगी पर यादें मेरे साथ होंगी, चहकूंगी मैं भी जैसे खुश दिल दिल्ली। हर खुशी हर गम में साथ है दिल्ली, मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। मेरे तो रग रग में बस गई है दिल्ली। तो ये थी मेरी कविता दिल्ली और मेरे रिश्ते के बारे में। गायत्री जोशी जुड़ गई हैं, नमस्कार कह रही हैं और वह बहुत खूब कर रही हैं। धन्यवाद गायत्री, आप जुड़ी, बहुत अच्छा लगा। और अब हम बढ़ते हैं आगे। पहले पेश है 4 पंक्तियां और फिर बताऊंगी कि मैं किस शहर के बारे में अगली कविता आपको सुनाने जा रही हूं। अब चूंकि इन 4 पंक्तियों से ही आपको एहसास हो जाएगा, बट फिर भी चलिए सुनाती हूं। क्या मोहब्बत का भी कोई और नाम है? क्या वो देती कोई और पैगाम है? क्या मोहब्बत का भी कोई और नाम है? क्या वो देती कोई और पैगाम है? घूम लो जरा लखनऊ की गलियों में, जान जाओगे कौन उसका हम नाम है। जी हाँ, अगली कविता मेरी लखनऊ के बारे में है, जहां मैंने 8 साल गुजारे थे अपने सर्विस काल के। कविता का शीर्षक है लखनऊ। किसी किसी से रिश्ते बनने में अरसों लग जाते हैं। किसी किसी से रिश्ते बनने में अरसों लग जाते हैं, पर तुमसे मेरा रिश्ता कुछ ही पलों में ऐसा बन गया था कि भुलाए नहीं भुलाता, जैसे तुम हम नाम बन गए हो। जैसे तुम हम नाम बन गए हो। सूरज।
जब शाखों से छन छन कर धरती पर पहुंचता है तो कहीं धूप होती है, कहीं छांव। सूरज जब शाखों से छन छन कर धरती पर पहुंचता है, कहीं धूप होती है, कहीं छांव। कुछ ऐसे ही धूप छांव के खेल खेलते हुए तुम मेरी जिंदगी का हमराज बन गए थे। कुछ ऐसे ही धूप छांव का खेल खेलते हुए तुम मेरी जिंदगी का हमराज बन गए थे। चांद चांद यहां भी उगता है, पर वहां जब उगता था ना, उसका रूप कुछ ज्यादा खूबसूरत हुआ करता था और दरख्तों की डालियों से ताकता हुआ मुझसे यूं बातें कर उम्मीद की रोशनी से तर कर जाता, जैसे वो हम शक्ल बन गया हो। चांद यहां भी उगता है, चांद यहां भी उगता है, पर वहां जब उगता था ना, उसका रूप कुछ ज्यादा खूबसूरत हुआ करता था और दरख्तों की डालियों से ताकता हुआ मुझसे यूं बातें कर उम्मीद की रोशनी से तर कर जाता, जैसे वो हम शक्ल बन गया हो। ए लखनऊ, ए लखनऊ, यूं तो तुमसे रुखसत लिए हुए एक अरसा बीत गया। ए लखनऊ, यूं तो तुमसे रुखसत लिए हुए एक अरसा बीत गया, पर मेरे ख्यालों में तुम कुछ ऐसे बसे हो जैसे तुम मेरे हम सफर बन गए हो, जैसे तुम मेरे हम सफर बन गए हो। तो ये था लखनऊ और मेरा 8 साल का नाता। आरती कंवर जी जुड़ गई हैं और लिख रही हैं ब्यूटीफुल। आपको कविता पसंद आई, बहुत धन्यवाद। और गायत्री जोशी जो कि लखनऊ से ही हैं, लिख रही हैं अद्भुत सृजन। आपको बहुत नमस्कार। अच्छा लगा आपको कविता पसंद आई। और बढ़ते हैं आगे। पहले 4 पंक्तियां जो आप लोगों को अक्सर पसंद आती हैं। मेरे ख्यालों के दामन में हर सिलवट पर तेरी मोहर है। मेरे ख्यालों के दामन में हर सिलवट पर तेरी मोहर है। आती तेरी याद ऐ मां दिल के हर पहर है। आती तेरी याद ऐ मां दिन के हर पहर है। तो माँ की बात चली है तो निश्चित रूप से कविता उसी शहर के बारे में होगी जहां मैं पैदा हुई थी और जहां मेरी परवरिश हुई थी। मैं नागपुर में पैदा हुई थी और फिर सौभाग्य मिला 2 साल वहां पोस्टिंग का भी। तो चलिए उस शहर के बारे में आज की आखिरी कविता। वो शहर जिसके जिगर की मैं बेटी हूं, वो शहर खूब याद आता है। जिसके जिगर की मैं बेटी हूं, वो शहर खूब याद आता है। उसकी गलियों में अब भी तो खाब कोई नगमा गुनगुनाता है। उसकी गलियों में अब भी तो खाब कोई नगमा गुनगुनाता है। शायद मां मेरी 2 थी, एक को तो सब जानते हैं। शायद मां मेरी 2 थी, एक को तो सब जानते हैं। दूसरी वो कुदरत की टोकरी जिसकी बगिया में 2 पांव भागते हैं। दूसरी वो कुदरत की टोकरी जिसकी बगिया में 2 पांव भागते हैं। रेलगाड़ी की वो सीटी का बजना और मेरा खिड़की पर दौड़ जाना, वो
3 सीढ़ियों पर चढ़ना उतरना, वो कुदरत रूपी टोकरी में खो जाना। रेलगाड़ी की वो सीटी का बजना और मेरा खिड़की पर दौड़ जाना, वो 3 सीढ़ियों पर चढ़ना उतरना, वो कुदरत रूपी टोकरी में खो जाना। फिर वो मकान का बदल जाना, फिर वो मकान का बदल जाना, जैसे मंजर बदल जाया करते हैं। बालकनी में से दुनिया की सीढ़ी, उस सीढ़ी पर कई ख्वाब बसते हैं। बालकनी में से दुनिया की सीढ़ी, उस सीढ़ी पर कई ख्वाब बसते हैं। कभी रंगों की दुनिया में खो जाना, कभी आंख मीचती गुड़िया पर इठलाना। कभी रंगों की दुनिया में खो जाना, कभी आंख मीचती गुड़िया पर इठलाना। अपने आप को दुनिया की विशालता से तोलना और फिर धनक के झूले में झूल जाना। अपने आप को दुनिया की विशालता से तोलना और फिर धनक के झूले पे झूल जाना। किताबों के साथ वो मुसाफिर बन घूमना, कुछ बन जाने की दबी ख्वाहिश की आवाज। जो कुछ हूं वो मैं हूं उस शहर की बदौलत, उस कल ने ही बनाया मेरा खूबसूरत आज। जो कुछ हूं मैं वो हूं उस शहर की बदौलत, उस कल ने ही बनाया मेरा खूबसूरत आज। शहर बहुत छोटा था पर ऊंची थी तमन्नाएं। शहर बहुत छोटा था पर ऊंची थी तमन्नाएं। कच्चे से ख्वाबों ने उड़ना सीखा था वहीं। अब जब भी वहां कदम रखती हूं, मेरे जिगर के टुकड़े गिरे मिल जाते हैं कहीं न कहीं। अब जब भी वहां कदम रखती हूं, मेरे जिगर के टुकड़े गिरे मिल जाते हैं कहीं न कहीं। जब भी मन खट्टा होता है दोस्तों, चल देती हूं मैं नागपुर की ओर। जब भी मन खट्टा होता है दोस्तों, चल देती हूं नागपुर की ओर। जोश का नशा छा जाता है कुछ ऐसा, मैं बन जाती हूं पतंग उस शहर पर मेरा छोर। जोश का नशा छा जाता है कुछ ऐसा, मैं बन जाती हूं पतंग उस शहर पर मेरा छोर। तो ये थी मेरे नागपुर के बारे में कविता। यूं तो भी कुछ और शहर बचे हैं, परंतु वो अगले किसी प्रोग्राम में। गायत्री जी कह रही हैं सार्थक सृजन दी, आपको बहुत बहुत नमस्कार। और जाते जाते 4 पंक्तियां। जीवन का ये चक्र है चलता ही जाएगा, रात है तो क्या जल्दी ही दिन भी आएगा। जीवन का ये चक्र है चलता ही जाएगा, रात है तो क्या जल्दी ही दिन भी आएगा। उदासी से आंखों को बुझा बुझा मत कर, उदासी से आंखों को बुझा बुझा मत कर। गम से खुशी का रास्ता भी नजर आ जाएगा, गम से खुशी का रास्ता भी नजर आ जाएगा। तो यहां खत्म होती है मेरी आज की पेशकश। अगले महीने फिर उपस्थित होंगी कुछ और कविताओं के साथ। आज के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल। फिर मिलेंगे। नमस्कार।